आरजे भाई, बोलो ना बॉस। ऑनलाइन पे नया एसी आया, मिनी एसी अपने पास है क्या? मिनी एसी छोटा वाला? हाँ। है ना सर अपने पास? दिखाइए। देखना है आपको? हाँ। है ना, देखो सर, ये वाला एसी ढूंढ रहे हो क्या आप? हाँ यही है। ये कितने का पड़ेगा? सर ये एसी ना आपको 1500 रुपये में आ जाएगा। जरा दिखाइए खोल के। सर लेकिन एक चीज़ है, एसी नहीं हीटर है, चलेगा क्या आपको? नहीं नहीं, हमने ऑनलाइन चेक किया है, ये एसी है। एसी है? आपके पास कब आया ये? कल आया सर मेरे पास ये स्टॉक। आपको पता नहीं होगा फिर, ये एसी है, हमने ऑनलाइन चेक किया है। आपको चलेगा तो मैं दे देता हूँ, मेरे को कोई मुझे दिक्कत नहीं। चेक करवाइए और दे दीजिए। ओके सर, दे दूँ? हाँ। यही है ना? सर इसको लटकाने के लिए आपको क्लिप मिल जाएगा। ये 2 क्लिप आएगा, ये इसका यूज़र मैनुअल है और सर ये रिमोट है, ठीक है? ठीक है सर ये इसका प्लग है, ठीक है? इसको अटैच कर दो आप, देखो यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। देखो ये ऑन कर दिए, स्टार्ट हो गया। हाँ। ये टाइमर आप लगा सकते हो, कोड लगा सकते हो, प्लस माइनस दिया हुआ है, ठीक है? ओके ठीक है। देखो ये चालू हो गया आपका, और ये आपको रिमोट भी दिया हुआ है, आप रिमोट से भी यूज़ कर सकते हो, ऑन ऑफ कर सकते हो इसको, ठीक है। कोल्ड और विंड कर सकते हो। ठंडा लग रहा है। सही है, एसी चालू है वहाँ पे। ये एसी चालू है। ओके, क्या करूँ? पैक कर दो। दे दूँ आपको? हाँ। ओके। तो बॉस आपका एसी। ये लो आपके पैसे। ओके बॉस। ओके।